जकड़ लो उसको अंदर से, तेज के साथ जकड़ो और आग लगाओ उसके अंदर से तेज के साथ में। काट दूंगा तेरे दोनों भी हाथ, जोर से पूरी ताकत लगाने को, और जोर से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल मुज़म्मिल قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه وابدل القرآن ترتيلا أو زد عليه وابدل القرآن ترتيلا سألك خذ ثقيلا إنا ناشطك إني أشهد وضمع فنقل إنا لكنا حارس صباحا تبيلا واذكر اسم ربك وقبل إليه تبطيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون بهزلهم جميل وضرني والمغصبين من يمكن قليلا إنا لدينا أنكال مريمة مزاقوسة وأصوابا عليما يوم طارد فضل الجبال كانت بالقطب معيلا إنا أرسلنا إليهم رسول شاهدنا لكم كما أرسلنا إلى فرعون الرسول فهذا فرعون الرسول فأخذنا خطوة مبيلة فرعي فضل التامين من قطب يوم يجب يقول للدجل قطب مباحة كان ودوا مفولا إنا هذه تذكرة إنا فمن شاء اتخذ الله في سبيله إنا ربك يعلم أنك تغني من جد من سبيل المقاتلين والله من خمار ومن حرق أسكس بطبلين وآخر ما تسمع في الحلاة وتزكى وآخر جمع وآخر من حاسنة وما تقدم لأنفس من قدم تقدر عند الله مخير وعزم جيرا واستغفر الله إن الله غفور رحيم جلاو اس کو تیز ایک ساتھ آگ لگاؤ اس کے اندر تیزی جگڑ کر دونوں ہاتھوں کو جگڑو آگ لگاؤ کہاں سے پکڑے تھے تجھے شمشان سے قبرستان سے ہاں گھر سے ہاں گھر سے کہاں سے گھر میں سے اچھا جادو کون چلائے وہ بچی کے اوپر کیا نام ہے غوثیہ بی پہ جادو کون چلائے شمشان سے قبرستان سے نام نہیں پوچھا میں خالی بتانا عورت چلائی آدمی چلایا عورت اچھا اس کے مائکے کی طرف کیے سسرال کی طرف کیے دونوں بھی لیے ملا لیے زور سے پنکھے کی سپیڈ کم کرو ہاں زور سے کھڑے رہ کے لینا رہے پتلے کے جیسا بٹا کیا ہاں بول جلدی جادو چلاتے سو وقت دوسے ابھی کا کیا لیے تھے شرٹ بال کپڑا چپل کیا تو بھی لے کے گئے ہاں بالا شرٹ کیا لیے تھے بالا شرٹ کون سے کلر کا تھا ہاں ہرا تھا کتنا ٹائم ہوا لی جا کے پانچ مہینے ہو رہا کیا بول کے جادو کر رہے تھے تڑپا کے مار دو پریشان کرو کیا تو بھی بولے تھے سکون سے لے رہا کے ہاں اور لڑائی ہونا ہاں اور زور سے اور بی بی لڑائی ہاں ہاں کیا بول سے نہیں رہنا چلا دی ہم کو رات میں انگار رکھا دونوں کو بھی پورا چلتا ہے ادھر بتاؤ تمہارا ان کو بہت زیادہ ہے دو پاؤں چلا دی خود بخود آ گئے خود بخود رات کے 3 بجے 3 بار شیٹ کاٹ لے کے بال کاٹ کے لگا ان کے پورے بالا اور دو بار تکیا سو گئے 3 بجے رات کو تکیا منہ پہ ڈال کے دبا رہا میں اور ایسا کر رہا تھا پورا مزہ لگا ان کے کر کے ہم کا خط کئی کو جلا کے مار رہا تھا ان کو سکون سے نہیں رہنا آپ کا دیکھ رہا چاہ رہا تھا ملے دونوں نہیں رہنا سکون سے ہاں اور دونوں سکون سے نہیں رہنا اس کی جورو اس کے پاس نہیں رہنا
मार रहा क्यों था? जान से क्यों मार दे रहा था? नहीं रहना। बोल के क्या दुश्मनी? कई की है? सुकून से नहीं तो कुछ अच्छा नहीं दिखता। कई की दुश्मनी? जमीन जायदाद की कई की है वो? कुछ भी नहीं है, इसके हाइज पास क्या लेने के वास्ते? खाली जाना ले रहा लोगों की तू। अरे कमी नहीं, इसके सुकून से इसके पास नहीं रहना। हाँ मैं मार देती दोनों को भाई। तू जादू चला रही थी उसपे? हाँ बहुत लेके गई उसके घर में से। हाँ क्या क्या ले गई? बहुत लेके गई। क्या क्या? दो बार बाला लेके गई। हाँ और शर्ट दो बार लेके गई। और उसके मरद पर क्या ले गई थी? उसका कुछ भी नहीं ले गई, इसकी जोरू इसके पास नहीं रहने जान करता उसको घर में। नहीं रहना सुकून से, नहीं रहना दोनों। बोल के जला दोनों। अच्छा नहीं रहे दोनों, सुकून से नहीं रहना। अब लड़ लेना बोल के। रात में आप क्या करके लगी थी? अमल करके लगी थी? कैसे लगी थी उनके आंगों में? उसकी गुड़ी बनाई थी। हाँ। गुड़ी बना के उसके पावा चले तो गुड़ी के इसके चल गए, पावा चल गए। मार देती दुश्मनी क्या है? तो सुकून से नहीं रहना। मेरे बच्चे की शादी से पहले इसके बेटे की शादी कर रही थी घर में। खुशियाँ नहीं रहना इसके घर में, खुशियाँ नहीं रहना। तेरे बेटे को मार देना एक्सीडेंट करके? मेरे बेटे को नहीं मारती। इन्हें मर गई तो इसके घर में शादी वो कुछ भी नहीं होती। नहीं करना है ना घर में शादी, नहीं होना इन लोगों के। मैं मार दूं क्या तेरे बेटे को? मार दूं अभी? बोल दूं मार दूं? मेरा बेटा है अभी एक्सीडेंट करके मार देते उसका। अभी उसको बॉडी में गिरा के मार दे पटरी की डाल के काटने लगूं क्या उसको? दूं हुकुम भेजो यहाँ से फौज? उन्हें रात में सो रहा ना उसका, नींद में उसके छाती में पटरी नल्टी दबाने लगूं क्या उसकी? उसकी नल्टी दबा के मारने लगूं क्या उसको? मार के उसको लाता हूँ, उसको कैद करके डालता हूँ, उसको बाटन में भी जमीन में गाड़ के डालता हूँ। बोल लोगों के औलादों को परेशान कर रही, तेरी औलाद औलाद दूसरों की औलाद नहीं है औलाद। वारे दोनों अच्छा नहीं रहना घर में, इसलिए मैं करूँ क्या तेरे घर का सुकून बेसुकून पूरा? बीमारियां डालू क्या तेरे बेटे के ऊपर? बड़े बड़े बीमारियां डालू क्या दो तीन? बहुत जादू कर रही नस्ली हराम, कहीं में मिला के खिलाई उसको दवा? हाँ खाने में कहीं का खाना था वो? चिकन का सालन था। और मरद को उसके? उसके मरद को मैं धक्का भी नहीं लगाई, इसको कुछ लगाई। उसके मरद से मुझे कुछ भी नहीं है ना, सुकून से उसके मरद के पास घर में नहीं रहना, सुकून से नहीं रहना। अच्छा क्यों तो उसके मरद से शादी करने का है? हाँ जकड़ लो उसको और तेज के साथ जकड़ो उसको, जकड़ो उसके हाथों को तेज के साथ जकड़ के फिराओ उसके हाथों को तेज के साथ में। पकड़ लो उसके हाथों को तेज, जकड़ो और फिराओ उसके हाथों को। जादू कहाँ से चलेगी उसके ऊपर? गौसिया बीबे गौसिया आई गेंद बना शमशान से कब्रस्तान से? कहाँ से सुने आएगा कुछ का? जला दू पूरा, झगड़ो उसको तेज से। चलो इसको बन के डालो, इसको संसेना लाओ, इसकी सारी तंत्र मंत्र क्रिया, इसकी सिद्धि, इसकी पावर सिक्के सब जकड़ के ले लो तेज के साथ में। बहुत खुद जादू आंटों ने सिक्के लोगों पे जादू भी कर रही, बहुत जादू चला रही, उसे सब जकड़ के ले लो तेज के साथ में। पानी गिलास दो, गिलास गिलास दे दो। चलो इसको बन के डालो, इसकी सारी तंत्र मंत्र क्रिया को सब झगड़ के नष्ट कराओ तेजी के साथ, और मार मार के उसको भस्म कराओ तेजी के साथ में उसकी सारी तंत्र मंत्र क्रियाओं को। अरे पेशेंट के तबियत में सुधार लाओ, सारी नौ सत्या दलिंद्रिया सब झगड़ के जला के उसको नमाज की तरफ दिन दिमाग लगाओ उसका। नहीं नहीं करती, नहीं नहीं करती, नहीं।
एक मौका दे रहा हूँ, एक मौका नहीं करती। अब दूसरी चक्कर तक सब दास्तान पूछूंगा, सब अगर सही तरीके से नहीं गिरी पूरा खत्म कर दूंगा, ठीक है? चलो उसकी सारी दवा जमा कर दूसरे चक्कर तक, तो कर जल्दी तोबा तोबा बोल, तोबा तोबा बोल जल्दी, मुंडी काटूंगा जोर से, जोर से चीख मार के, चीख मार जोर से, तोबा तोबा बोल, नहीं करती। चलो उसको जकड़ के लो और उसको खिलाने वाले की सब जलाने की तैयारी करो। चल निकल, चल निकल, चल चल। ये पानी पिलाऊंगा, कैमरा इधर से लेकर रखा हूँ, पिलाओ पानी। ये जो मसला है सो ये खुद ब खुद लगे वाला नहीं है कहीं का, तंत्र मंत्र जादू टोना अमल अमलियात ये सब जो दास्तान है सब अलग अलग थेरीज अलग अलग पार्ट्स बढ़ते उसके अंदर खुद बहुत शैतान लगे वाले लग रहे थे, लगाए वाले लग रहे थे, ये जो है तो खिला के लाके लगाए वाला ऐसा दास्तान को बयान कर दिया है इन्हें। ये दवा नस नस में भिनिया रहती है और लोग चिमक का सा लोहे को किस तरह से दवा उसको खींच के बुलाती, वो आते चिपक जाते वो खुद बखुद उसको वो हो जाते, वो उसको धीरे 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 पूरा क्या बोलते तो गला के अरे वैसे डिस्टर्ब नहीं, तो उसको क्या है जो दास्तान है तो वो क्या करती है अंदर ही अंदर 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 खा खा के इंसान को पूरा कमजोर कर देता हूँ, खाता बोले तुम्हारी ताकत खत्म करते चलते, ताकत तुम्हारी निचोड़ते, तुम्हारी एनर्जी तुम्हारी खत्म होती जाती, निगेटिव ताकत तुम पे जब हावी हो जाती तो तुम्हारी सारी एनर्जी को जो कमजोर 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 करते करते खत्म कर देती हो तुम्हारा, वो कैसा ज्यादा दौड़े करे धूप में तो कैसा ग्लूकोज निकल जाता बॉडी से, वैसा एनर्जी निकाल देते हो और ताकत वाकत सब निकाल कर धीरे धीरे खत्म करते करते खत्म कर देते। और ये लोग सो रहे थे तो रात में खुद ब खुद इनके आंग में आग लग गई और आग लगकर वो उनका हाथ जल गया और इनके दो पांव जल गए खुद ब खुद, हाथ की तरफ मार रहे छोकर कैमरा पर। इसको 50 दिन खरीफ होगा, कम होने का इंतजार करें आपको आने। तो ये जो मसला है सो ये वार रहते, ये अलग अलग किस्म के रहते, अलग अलग किस्म के मुद्दत बने वाला जो खेल रहता वो आखिरी हद का वार रहता और उसमें वो मरना ही मरना बरख करता, फिर जो वार चलते तो जो वार चलाता वो मारता बरोबर, और अगर वार को पलटाने वाला बाप मिल गया तो फिर वो वार पलट कर उसके उसकी तरफ जाते जो वार चला रहा, तो फिर उसको मार पड़ती, फिर उसका बुरा हाल हो जाता, फिर वो हलाक और बुरे बुरे वबाव में मुबतला होकर गर्क और हलाक हो जाता वो। बस ये बहुत सारे राज है, बहुत सारे दास्तान है, मैं तुम्हारे को मेरे जबानी तो कुछ बताऊंगा नहीं मगर फिर भी तो देखो कि खुदा की कुदरत रब्बी को मातों का जबान आओ, तुम खुदा की कौन कौन से नियामतों को झूठ लाओगे, देखो कैसा अल्लाह ने क्या बोलते दुनिया कायनात की रचना रचनी कैसे तुम्हारा बहुत चीजें अता करा और उसके साथ साथ ये भी कैसे वबाएं रहते ये भी हटाने के लिए अल्लाह ने तुम कलाम इलाही की मदद दिया, तुम पढ़ते नहीं, तुम सजदे करते नहीं, नमाजा भी नहीं पढ़ते, इबादत भी नहीं करते और कुरान भी नहीं खोलते, तो फिर तुम्हारा कुरान जुजदानों में मेहराबों के अंदर सजा के रखने के वास्ते नहीं दिया लाए, पढ़ने के लिए दिया लाए, पढ़कर उसका फैज हासिल करो, फैज की दरिया नहीं फैज का समंदर है, तुम्हारे पास फैज का समंदर दिया लाए बेवकूफ लोगों और तुम खतरे खतरे के वास्ते दर बदर ठोकरे खाते फिरते, इसलिए अल्लाह के हदीस और कुरान की रस्सी को मजबूती से थामो तो तुम्हारा दुनिया व आखिरत सब सवर जाएंगी। मैं क्या बोलूं तुम्हारे को कि मैं ये मेरे जो भी बातें बताता तुम्हारे को मैं मेरे तजुर्बे से बताता, प्रैक्टिकल के अंदर जो मैंने पूरे वर्ल्ड को पूरी दुनिया को जो दास्तान बताया वो तुम देख लो अपने आंखों से, मैं कोई कहानी और कोई किस्सा नहीं सुना रहा कि इन सो रहे थे इनको आग लग गई इनके पैरों में आग लग गई इनके हाथों में आग लग गई कुछ नहीं, देखो लाइव में यहाँ सब दास्तान है सामने, सब भी प्रैक्टिकल है, इसको बोलते रहो जो भला है जो दास्तान जो कर रहे थे सामने पकड़ के लाए, क्यों कर रहे क्या कर रहे वो और भी आगे इंशाल्लाह पूरा तफसील में पूछाऊंगा, अभी जब तक सरसरी मुतअल्ला इतना सा कर दिया मैं इस हिसाब से, खैर इंशाल्लाह अल्लाह कहने सुनने से ज़्यादा सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए, अमल करने की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह के वलियों का बहुत अदब करो, अल्लाह बुजुर्गान दीन से बहुत मोहब्बत करता, अल्लाह ने फरमाया कि वली अल्लाहों के सोहबत में एक लम्हा बैठना 60 साल की इबादत का सवाब दूंगा, 60 साल की इबादत का सवाब मिल जाएगा, और जादूगर की सोबत में जाके एक लम्हा बैठेंगे तो उसका उलट भी तो हो जाएगा ना, 60 साल की इबादत तुम्हारी रद्द हो जाएंगी। और दूसरी बात वली अल्लाहों का बुजुर्गान का बहुत ज़्यादा अदब और एहतराम करना है, तुम अगर अदब नहीं करोगे तो किसी का कुछ नहीं जाता, तुम अपने हाथों से अपने आमाल के थ्रो तुम अपने रब को अपना दुश्मन बना ले रहे, क्योंकि अल्लाह खुद फरमाता ना कि वली अल्लाहों से के वास्ते तुम खाली दिल में ज़रा भी बुरा सोचते भी तो अल्लाह तुम्हारे से खुले जंग का ऐलान करता, बुरा तो बोलना छोड़ दो, खाली तुम अपने दिमाग में सोच रहे अकेले में तन्हाई में घर के अंदर या बाहर या जंगल में या कहीं पे भी तुम तन्हाई में बैठे ले और तुम दिल दिमाग के अंदर खाली सोच रहे इतनी सी सोच रख कर कि यार
काश वो फला फला जो भी है वो हजरत ऐसी है यूं है एक जो भी बुरी बात जरी भी सोच लिए तो अल्लाह ने फरमा दिया, बोलना तो बहुत दूर की बात है, सोच लिए तो अल्लाह तुम्हारा दुश्मन होगा, खुले जंग का ऐलान कर दिया अल्लाह ने तुम्हारे साथ, लड़ो कैसे लड़ते हो बता दिया अल्लाह ने, पढ़ो हदीसे खुदूसी पढ़ो पता चलता, कुरान के आयत भी पढ़ो बहुत सारे तो पता चलता है अल्लाह क्या मर्तबात क्या दर्जात रखा अल्लाह ने, कहने सुनने से ज़्यादा अल्लाह सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए, बुजुर्गान दीन की राह वली अल्लाहों की राह आले रसूल औलाद अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दामनों को पकड़ लो कस के अगर ये तुमको जहाँ मिल गए तो, क्योंकि ये तुम्हारी दुनिया आखिरत सब सवार देंगे, और तुम जाहिल बदमाश मक्कार फासिख बदमाश जादूगर के पास देंगे तो उन्हें तुम्हारी दुनिया आखिरत सब बर्बाद करके गर्क करके तुम्हारा हलाख कर देता लास्ट में, कहने सुनने से ज्यादा अल्लाह सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। कहाँ से आए थे? जब भी छह महीने से घर को ला रहा उनको निजामबाद ससुराल है, घर को ला रहा जैसा भी घर को ला रहा कि नहीं, उस रात कुछ ना कुछ हो जा रहा, इतना बुरा दिन कुरान पढ़ने आती क्या तुम्हारे? थोड़ा बहुत आती नहीं आती, मेरे को आती थोड़ी आती, ये सुबह शाम दो टाइम उनके मुंह पे मारना, घर के अंदर सब तरफ छिनकना जी, और हर नमाज के बाद में सात सात बार चारों कुल पड़ के इसमें दम करना, पकड़ो दूसरी दुआ का पानी बढ़ाना पिलाना और खैर बरकत आने के वास्ते नमूसती सब दूर होने के वास्ते पैसा हाथ में आना कर से नजात मिलना बोल के सूरह मुज़म्मिल शरीफ 10 बार इंशाल्लाह पढ़ना बाद नमाज फजर के 90 दिन तक, ठीक है? चलो लिख के दो बेटा।